कहानी कविता के रूप में साबुन पर। पानी के बिना न जी पाएंगे हम, अगर बारिश न आए महीने 3 साल के, क्योंकि इस पर जीवन निर्भर है हमारा। मगर मैं तो साबुन हूँ, नहीं झेल सकता इस मौसम के नमी को। ठीक रहना मैं भी चाहता हूँ, कपड़ों को साफ करना है जो। हाय लगातार बारिश बरसने से सिकुड़ कर पिघल और फिसल जाता हूँ हाथों से। नहीं कर सकता हूँ मैं इंसाफ भाई, माफ़ करना मुझे बारिश के इस मौसम में। वापरना इन्हें मेरी गैर हाजिरी पर। पैसे अगर बचाना है तो पड़े रहने दो मुझे अपने घरों के स्टोर में, जब तक होती नहीं मेरी मुलाकात सूरज के धूप से। Sure, you must have enjoyed this poetry and got the message that was conveyed through this poetry. Do like, share, comment and subscribe to my YouTube channel, Kitchen Solutions and More. Until then, stay well, stay safe. Thanks for watching. Namaste.